हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल यूनिक पंजाबी फूड रेसिपी। फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं चीज़ ब्रेड कचौड़ी। बहुत ही टेस्टी बनती है चीज़ ब्रेड कचौड़ी। इसको बनाना बहुत आसान है। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, इफ्तार में इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। ब्रेड कचौड़ी बनाने के लिए मैंने 8 ब्रेड लिए हैं, वाइट ब्रेड लिए हैं। मैंने 4 मीडियम साइज के आलू लिए हैं, उबले हुए आलू हैं। इसको मैंने छील के काट लिया है। ये मैंने अमूल चीज़ ली है, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। कचौड़ी में जो मसाले यूज़ होंगे वो आपको मैं बता देती हूँ। 1 चम्मच मैंने नमक लिया है, 1 चम्मच कूटी लाल मिर्च ली है, 1 चम्मच मैंने काली मिर्च ली है, 2 हरी मिर्च ली है मैंने। तो यहाँ पे हरा धनिया लिया है। सबसे पहले हम आलू को मैश कर लेंगे। आप चाहे तो मैशर से भी इसको मैश कर सकते हैं। देखिए, आलू को मैंने मैश कर लिया है। इसमें जो मसाले लिए थे ये डाल देंगे। काली मिर्च डाल देंगे, लाल मिर्च डाल देंगे, हरा धनिया डाल देंगे और ये चीज़ डाल देंगे और इस सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। देखिए, इन सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया। इसको साइड कर देते हैं। अब एक ब्रेड लेंगे और इसको हम गोल शेप में काट लेंगे। आपके पास ग्लास है या कोई कटोरी लेके आप इस तरह से इसको काट सकते हैं। देखिए, इस तरह से हम ब्रेड को काट लेंगे। सारे पीस इस तरह से काट के तैयार कर लेंगे। सबसे पहले हम एक बोल में पानी लेंगे, थोड़ा सा हाथ पे पानी लगाएंगे और इस तरह से ब्रेड को थोड़ा गीला करेंगे। इस तरह से अभी हमने जो स्टफिंग तैयार की थी ये इसमें भर लेंगे। देखिए, हमने तैयार कर लिया है इस तरह से। फिर से हम हाथ पे पानी लगाएंगे और थोड़ा ब्रेड पे लगाएंगे और ये जो ब्रेड लिया था इसके किनारे पे हम इस तरह से पानी लगा देंगे जिसमें हमने स्टफिंग भरी है। इस तरह से सारे किनारे पे इसके पानी लगा के अब ये जो ब्रेड है ये हम इस तरह से इस पे रख देंगे। इसके ऊपर इस तरह से रख के प्रेस करके इसके जो किनारे हैं इस तरह से हम किनारों को प्रेस कर देंगे इस तरह से। देखिए, इस तरह से हम सारे तैयार कर लेंगे। देखिए, चारों ब्रेड कचौड़ी हमने तैयार कर ली हैं स्टफिंग भर के। यहाँ पे हमने ऑयल गरम होने के लिए रख दिया है। ऑयल अच्छा गरम होना चाहिए। तेल देखिए गरम हो चुका। अब इसमें एक कचौड़ी डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। जब इसकी एक साइड फ्राई हो जाए गोल्डन ब्राउन अच्छे से, तब इसकी साइड चेंज करेंगे। देखिए, किस तरह से इसको हम गैस का मीडियम फ्लेम रखेंगे और इसको हम अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। देखिए, एक कचौड़ी हमारी फ्राई हो गई है। अब इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और बाकी की इसी तरह फ्राई कर लेंगे। देखिए, सारी ब्रेड कचौड़ी हमने फ्राई करके तैयार कर ली है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, चीज़ ब्रेड कचौड़ी बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी चीज़ ब्रेड कचौड़ी बनी है। आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इफ्तार में ज़रूर बनाइएगा ये रेसिपी। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। ओके।